अस्सलाम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। ये गुजरात का रेलवे स्टेशन। मैंने कहा चलो चलते चलते कुछ व्लॉग बना लो। ये जो इधर वाली पटरी है, ये पिंडी पर जाने वाली है, तो उधर वो लोहा होगी, तो ये ऑफिस है। तो उधर मैं रनिंग भी करता हूँ सुबह सुबह। तो मैं सुबह सुबह रनिंग करूँगा तब आपको तब भी बताऊँगा। बाहर पे सुबह भी बोल होता है, यहाँ पर ताज़ी ताज़ी हवा। अभी ये देखें, एक गुजरात का रेलवे स्टेशन, 4 बोर्ड, दो वो सामने लगे। एक ये है, उसके बाद एक ये है। दरख्त भी माशाल्लाह से काफ़ी बड़े बड़े हैं। तो अभी ये उसी एक मस्जिद भी नई तमीर हुई है रेलवे स्टेशन की। तो ये रेलवे स्टेशन की मस्जिद है, नहीं अभी तो तमीर हुई है। तो मैं जब जुम्मा पढ़ूँगा तब आपको इस स्टेशन की मस्जिद का बताऊँगा। तो अगले जुम्मे में मैं आपको मिलूँगा। तो शुक्रिया एवरीवन। अगली नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलता हूँ। शुक्रिया। अगली खुदा हाफिज़।